बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये 7 मरले की खुदाई शुरू हो गई है। कल इसकी वीडियो आई थी तो ये वाली लाइन हमने की थी कवर। आज ये बीच वाली हमने लाइन की है जो ड्राइंग रूम में आ रही है, ये वाली लाइन हमारी। और पीछे वो जो है बेडरूम की लाइन है, सेंटर वाली जहाँ पे अलमारी आनी है और बीच की दीवार। और ये कमरे के दरवाजे वाली लाइन है। दोनों तरफ जो बेड आ रहे हैं, एक मास्टर बेड आ रहा है और ये चाइल्ड बेड आ रहा है। पीछे वो जो आपको गली नजर आ रही है वो बाथरूम की गली है, जो पीछे 2 बाथ आने हैं इसके। इंशाल्लाह कल तक ये सारा कंप्लीट हो जाएगा।